जय हिंद। आपने सुना जिस तरह से फ्लश टैंक जो है, जो सिस्टम की टैंक किस तरह से आवाज़ कर रहा था। अगर इस तरह से आपके फ्लश या टैंक में आवाज़ आता है तो सिंपल से इसको खोल लेना है। जिस तरह से अभी मैंने खोला, खोलने के बाद ये देखिए वाशर चिपका। ये वाशर को बस इस तरह से घुमा के पलट के फिर से लगा देना वापस, और कुछ नहीं करना इसमें। जैसे आप इसको खोलना स्टार्ट करेंगे वैसे इसका साउंड कम हो जाएगा, मगर साउंड कम होने से वो काम नहीं बनेगा। उसको निकाल के, वाशर को निकाल के घुमा के दूसरी तरफ से पलट के फिर से लगा देना है इसको। लगाने के बाद हम पानी चालू कर देते हैं। पानी चालू करने के बाद जो नीचे में ग्रीन कलर की जो पाइप दिख रहा है उसको निकाल कर देख लेंगे। उसको निकाल कर देखने से समझ में ये आएगा कि पानी कहाँ तक भर रहा है। इसको क्या पलटी कर देने से कभी जो लेवल सेट किए रहते हैं ऊपर नीचे हो जाता है तो ओवरफ्लो भी होता है, इसलिए इसको देख लेना है निकाल के। ये देखिए ये बराबर हमारा सेट हो गया। अब इसमें कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, एकदम बंद हो जाएगा ये इतना पानी भरने के बाद। ठीक है। अब वाटर लेवल सेट हो गया तो पाइप को वापस डाल देते हैं। पाइप को डालने के लिए नीचे से घुसा के ऊपर की ओर धक्का लगा देना है तो उसमें फिक्स हो जाता है। अब हो गया, इसको बंद कर देते हैं। अगर आवाज़ आता है फ्लश से तो इसी तरह से करना है। उसको खोल के वापस पलट के वाशर को लगा देना है, आवाज़ आना बंद हो जाता है। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।